अस्सलाम वालेकुम जी। तो आज पीपीएससी ने दो नए कनाल सर्कल्स का जो टाइपिंग टेस्ट की जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस कर दिया है। जैसे कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा, तो हम इस वीडियो में देख लेंगे कि कौन कौन से वो दो कनाल सर्कल हैं जिनका आ गया है टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट, और कौन कौन से वो खुश नसीब हैं जिन्होंने इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई कर लिया है। तो हम इस वीडियो में आपको वो नाम सारे के सारे दिखाएंगे। छोटी सी वीडियो होगी। अगर आप चैनल पर पहली दफ़ा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं वो आप तक टाइमली पहुँच सके। जी, तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जिन बच्चों का कनाल पटवारी के इंटरव्यू कॉल लेटर अपलोड नहीं हुए थे उनके भी हो गए, और उनके कौन कौन सी डेट को हैं वो मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, आप जाके देख सकते हैं। उनके इंटरव्यू की कॉल लेटर अपलोड कर दिए गए और आप अपना इंटरव्यू की डेट देख लें, तैयारी तेज़ कर दें। और आइए शुरू करते हैं वीडियो बगैर किसी देर के। सबसे पहले आपने जाना जी स्केड्यूल के अंदर, और स्केड्यूल के अंदर जाकर आपके आ जाएंगे यहाँ पर जी रिज़ल्ट्स, या फिर यहाँ पर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप जी डायरेक्ट रिटर्न रिज़ल्ट्स पे चले जाएं। और यहाँ पर जाकर ये आपको सारे के सारे रिज़ल्ट्स जो आए हैं ये वो शो हो रहे हैं आपके सामने। हम चलते हैं जी डायरेक्ट कनाल पटवारी पर, और यहाँ पर जी टाइपिंग टेस्ट रिज़ल्ट ऑफ कनाल पटवारी लोअर चनाब कनाल सर्कल ईस्ट फैसलाबाद का आ चुका है। और उसके बाद जी टाइपिंग टेस्ट रिज़ल्ट ऑफ कनाल पटवारी लोअर चनाब कनाल सर्कल वेस्ट फैसलाबाद का भी आ चुका है। हम इनको वन बाय वन देख लेते हैं। और एक आप लोगों के लिए इंटरव्यू के हवाले से, इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से सबसे खुशखबरी की बात यह है कि मैंने आप लोगों के लिए नोट्स भी तैयार किए हैं और आप लोगों को यूट्यूब के ऊपर तैयारी भी करवाई है। अगर आप लोग मुकम्मल तैयारी करना चाहते हैं, ज़ीरो से लेकर इंटरव्यू में चीता बनना चाहते हैं और आप अपना इंटरव्यू क्रैक करना चाहते हैं और जॉब लेना चाहते हैं, तो मैं अपने व्हाट्सएप चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप और अपना जो व्हाट्सएप नंबर है वो भी डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। आपने उस नंबर पर रब्ता करके अपने इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं। और आप लोग इंशाल्लाह अभी तक जो हमारे इंटरव्यूज़ हुए हैं उसके अंदर हमारा सक्सेस रेट सबसे ज़्यादा है। जो चीज़ें मैंने तैयार करवाई हैं, मैंने कॉन्टीनेंट से लेकर मैंने क्यारे तक, मोगा, किनाल, खसरा, खतौनी, खेवट, ईच एंड एवरीथिंग आई शुड बी क्लियर फॉर द कैंडिडेट्स। और कैंडिडेट्स जब जाते हैं इंटरव्यू में, उनके इंट्रोडक्शन से लेकर उनकी ड्रेसिंग सेंस से लेकर उनकी हर चीज़ मैं उनको खुद करवाता हूँ, और इंशाल्लाह वो वहाँ जाकर चीते बन के अपना इंटरव्यू देते हैं। और वो बाद में आके जब बताते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं। आप ख़ुद भी पूछ सकते हैं और ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। जी, तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं। जी, कौन कौन से बच्चे क्वालिफाई कर गए हैं फॉर इंटरव्यू के लिए। तो सबसे पहले जी हमारे पास यहाँ पर है, ये हमारे पास है लोअर चनाब कनाल सर्कल ईस्ट फैसलाबाद का। और ईस्ट फैसलाबाद के अंदर जो हमारे पास टोटल सीट थी वो थी 26, और 66 कैंडिडेट ने क्वालिफाई किया है फॉर इंटरव्यू के लिए। और यहाँ पर हम देख लेते हैं जी कौन कौन से वो खुश नसीब हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया है। तो एक से लेकर जी हमारे पास, पहले हम देख लेते हैं कि ओपन मेरिट पर सीटें कितनी हैं। टोटल जो हमारे पास 26 सीटें हैं, जिसमें 4 इंक्लूड हैं रिजर्व फॉर वुमेन के लिए, 4 गई, बाकी 22 रहेगी। 22 में से एक रिजर्व्ड है मिनोरिटी के लिए, बाकी 21 रहेगी। 21 में से एक रिजर्व्ड है स्पेशल पर्सन के लिए, बाकी 20 और 5 एम्प्लॉय कोटा की, तो बाकी रहेगी 15। तो 15 होता है हमारे पास 75, 75 होता है। तो यहाँ पर तो भाई गेम उलट है ज़रा, 66 बच्चों ने क्वालिफाई किया है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जिस बच्चे के भी 40 टाइपिंग स्पीड आई थी वो पास हो गया था, और उसने उसके इंटरव्यू कॉल आ गई। मतलब बच्चों की 40 वर्ड्स पर मिनट टाइपिंग स्पीड भी नहीं निकली। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं, 1 साल हो गया बच्चों को टाइपिंग करते हुए और ये सीट्स आए हुए। तो लेट्स सी, चलें, ये उनकी मुकद्दर की बात है। बाकी मेहनत जारी रखें, जिनका नाम नहीं आया परेशान ना हो, अल्लाह ताला ने आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर सोचा होगा। सबसे पहले जी 1 से लेकर 16 तक ये लोग हैं। और सबसे बड़ी बात बताता चलूँ कि ये जो रिज़ल्ट आता होता है ये मेरिट वाइज़ नहीं आता, ये आपका रोल नंबर वाइज़ आता है और आपका एप्लीकेशन नंबर के हिसाब से आता है। ऐसा नहीं होता कि आप बच्चे परेशान होते हैं कि सर मेरा नाम तो पहले पे है, और कोई कहता है कि सर मेरा नाम तो आखिर में है, तो मेरा तो इंटर मेरिट नहीं बनेगा, जॉब नहीं मुझे मिलेगी। तो भाई ऐसा नहीं है। यहाँ पर ये जो पहले नंबर पर अहमद जान है, इनका नंबर, इसका मतलब ये नहीं है कि इनका मेरिट के ऊपर सबसे पहला नाम है तो इसलिए पहले है। इनका रोल नंबर पहले, अभी 10,775 वाले पहले हैं, फिर 11,279 वाला सेकंड में, फिर 20,373 वाला थर्ड पे है। तो इसमें रोल नंबर वाइज हैं, आप परेशान ना हुआ करें। और हो सकता है इनके भी पहले नंबर पर भी हों, क्योंकि मेरिट मतलब ये हम सोच सकते हैं कि इनके नंबर अच्छे आए हों, और ये हो भी सकते हैं। लेकिन ये जो रिज़ल्ट आया है ये आपका मेरिट के बेस पे नहीं आया, ये आपका रोल नंबर वाइज आया है। तो 16 तक ये लोग हैं जी, देन 17 से 33 तक ये लोग हैं, देन 34, देन 35 से लेकर 52 तक, 52 तक ये हैं, एंड देन 52 से 66 तक ये हैं। और 5 कैंडिडेट्स ऐसी हैं फीमेल जिन्होंने हैव क्वालिफाइड अगेंस्ट वुमेन कोटा। मुबारक हो भाई, बहुत अच्छी बात है। देन मिनोरिटी कोटा के ऊपर जी एक कैंडिडेट ने क्वालिफाई किया है। 3 कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने स्पेशल पर्सन कोटा के अगेंस्ट क्वालिफाई किया है, और उन्होंने, ये जो बच्चे क्वालिफाई कर गए हैं, इन्होंने अपने इंटरव्यूज़ के लिए अपने डॉक्यूमेंट्स
भेजने नहीं हैं, इन्होंने अपने साथ डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं और उनके लिए उनको मैसेज आ जाएगा, मेल आ जाएगी कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स उन्होंने अपने साथ लेकर जाने हैं। तो आप लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट्स भेजने नहीं है और उनकी 2-2 फ़ोटोकॉपीज़ हैं और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं और वो अपने साथ खुद लेकर जाने हैं। बाकी हम देखते हैं दूसरे कैनाल सर्कल का रिज़ल्ट। ये हमारे पास जी पहले ईस्ट फैसलाबाद था और अब हमने वेस्ट फैसलाबाद की तरफ चलते हैं। तो ये जी हमारे पास वेस्ट फैसलाबाद में टोटल सीटें थी जी 61, 168 कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया फॉर इंटरव्यू के लिए। तो ये बहुत अच्छी बात है जी। 61 में से 9 रिजर्व्ड हैं फॉर वुमेन कोटा के लिए। तो बाकी कितनी बची हमारे पास? बाकी बची 52। 52 में से 3 रिजर्व्ड है मिनोरिटी कोटा के लिए, तो 52 बाकी बची हमारे पास 49। 2 रिजर्व्ड है फॉर स्पेशल पर्सन के लिए, तो 49 में से 2 और गई तो 47 रहेगी और 47 में 12 गई तो बाकी रहेगी 35 सीटें। मतलब 35 बच्चों ने क्वालिफाई किया है, मतलब 35 सीटें हैं ओपन मेरिट के ऊपर। तो 168 ने अगर क्वालिफाई किया तो हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। अगर हमारे पास 35,500 हो तो यहाँ पर बनते हैं 175। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर भी हमारे पास हर बच्चे ने क्वालिफाई नहीं किया, मतलब ओपन मेरिट के अगेंस्ट, क्योंकि एक बंदे को एक सीट के ऊपर इंटरव्यू के लिए 5 बंदों को बुलाते हैं। तो यहाँ पर तो 5 बंदे क्वालिफाई नहीं कर पा रहे। उसका मतलब यहाँ पर भी 40 वर्ड्स पर मिनट वाला बंदा भी इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई हुआ है और उसका जिसने टाइपिंग टेस्ट जस्ट पास किया है वो इंटरव्यू में उसको बुलाया गया है। तो अब देख लेते हैं जी कौन खुश नसीब हैं वो बच्चे। तो अब आप अगर इंटरव्यू की तैयारी आपने करनी है तो मैंने आप लोगों की इंटरव्यू की तैयारी के लिए सेशन शुरू किया हुआ है। आप मुझसे रब्ता करें, मैं जो नंबर है अपना मोबाइल नंबर वो कमेंट में लगा दूँगा, आपने वो देखना है। और नोट्स बाय करने के लिए भी आप उसी नंबर पर रब्ता करके वो नोट्स भी बाय कर सकते हैं। सबसे पहले जी नंबर 1 से 17 तक ये लोग हैं, देन 18 से 29 तक ये लोग हैं। आपने पॉज करके अपना देख लेना है, बाकी नाम पढ़ना चाहें तो बाकी नाम भी पढ़ सकते हैं। 30 से 48 तक ये लोग हैं एंड देन 48 से 66 ये हैं। देन हमारे पास 82 तक ये लोग हैं। देन 88 तक ये लोग हैं, हमारे पास ये कैंडिडेट्स हैं। देन 89 से 107 तक मोहम्मद सुबहान तक ये हैं। देन 108 से 121 तक ये लोग हैं और उसके बाद 122 से लेकर 160 तक ये लोग हैं। लास्ट में नुमान रियाज हैं जी ये। देन हमारे पास 130 टू 129 से 140 तक ये लोग हैं। देन 140 से 147 तक ये मोहम्मद इम्तियाज़ साहब हैं, कोई सन ऑफ मोहम्मद बूटा, वाज इट इज़ अ रियली गुड नेम, बूटा, मोहम्मद बूटा। देन 148 से 165 तक ये कैंडिडेट्स हैं। देन 168 तक ये कैंडिडेट्स हैं। अब इसके साथ साथ जी 19 कैंडिडेट्स ऐसी हैं जिन्होंने फ़ीमेल कोटा के अगेंस्ट भी क्वालिफाई किया है। अब इसका मतलब क्या है? अगले दिन बच्चे ने कुछ दिन पहले कमेंट किया था कि सर वुमेन कोटा का मतलब क्या है? वुमेन कोटा का मतलब ये है कि ये जो सीट्स वुमेन कोटा के अगेंस्ट मिली आई हैं उनके ऊपर सिर्फ फीमेल्स ही लगेंगी। ये जो माइनॉरिटी कोटा की सीटें आई हैं इनके अगेंस्ट सिर्फ माइनॉरिटी वाले ही लगेंगे। स्पेशल पर्सन की जो सीटें आई हैं उनके अगेंस्ट स्पेशल पर्सन ही लगेंगे। एम्प्लॉय जनरल कोटा के अगेंस्ट जो सीटें हैं उसमें एम्प्लॉय जनरल कोटा वाले ही लगेंगे। लेकिन अब ये सीटें जो इनको मिलेंगी, अब जो ओपन मेरिट के ऊपर सीटें हैं उनके ऊपर ओपन मेरिट वाले भी लोग आएंगे और वुमेन, माइनॉरिटी, स्पेशल एम्प्लॉय कोई भी आके उसको सीट के अगेंस्ट क्वालिफाई करके वो सीट ले सकता है। अब ये देखें कि यहाँ पर तकरीबन 10 सीटें, 12 सीटें एम्प्लॉय जनरल कोटा की थी लेकिन यहाँ पर कोई बंदा भी क्वालिफाई नहीं किया। या तो सकता है उस इस ज़िले में वेस्ट फैसलाबाद में कोई हो ही ना एम्प्लॉय जनरल कोटा के अगेंस्ट जिसने अप्लाई किया हो। बाकी यहाँ पर ये किसी ने क्वालिफाई नहीं किया तो आपने अपने डॉक्यूमेंट्स आपने भी नहीं भेजने और आपने अपनी तैयारी शुरू कर देनी है। तैयारी मैंने मुकम्मल करवाई हुई है आपके यूट्यूब के चैनल पर और उसके साथ साथ आप नोट्स भी बाई कर सकते हैं। जब तक आपका इंटरव्यू नहीं होगा जो भी नोट्स मिलेंगे वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे और मैं नंबर जो है वो अपना डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूंगा, व्हाट्सएप ग्रुप का भी और व्हाट्सएप चैनल का भी। दो में याद रखिएगा। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।